आज के नुस्खा से आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत में ज़बरदस्त इजाफा होगा। अगर आप बार बार बीमार होते हैं, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी का अटैक होता है, हलक में रेशा या बलगम गिरता है, सांस मुश्किल से आता है, तो इंशाअल्लाह आपको इन तमाम मसाइल से छुटकारा मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा प्रोग्राम ऐसे लोगों के लिए है जो थोड़ी सी मौसमी तब्दीली की वजह से नज़ला, ज़ुकाम और खांसी का शिकार हो जाते हैं, जिन्हें सांस मुश्किल से आता है, हलक में केरा या रेशा गिरता है। आज के प्रोग्राम में आप लोगों को एक इंतहाई सादा और घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं, जो सदियों से कामयाबी से इस्तेमाल होता आ रहा है। अगर आपको मौसमी तब्दीली से या धुआं मट्टी से एलर्जी है, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की कैफियत बार बार होती है, सांस मुश्किल से आता है या फिर हलक में कीड़ा गिरता है, तो आज का नुस्खा आपके लिए ही है। आज के नुस्खा में हमारे पास सिर्फ 3 चीज़ें हैं। पहले नंबर पर हमारे पास अदरक है। इसको आपने 1 इंच के बराबर लेना है। 1 इंच के बराबर अदरक लेके इसको बारीक बारीक काट लें। दूसरे नंबर पर हमें लौंग चाहिए, ये आपने 3 अदद लेने हैं। तीसरे नंबर पर हमें दारचीनी चाहिए, ये भी आपने 1 इंच के बराबर लेनी है। तीनों चीज़ों को 1.5 कप पानी में डालकर हल्की हल्की आंच पर 5 से 7 मिनट पकाएं। फिर इसे छान लें और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसको नीम गर्म चाय की तरह पी लें। इसको आप दिन में 2 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खाने से 30 मिनट पहले या खाने के 30 मिनट बाद। इस नुस्खा को मुसलसल 3 से 5 दिन इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपकी नज़ला, ज़ुकाम और खांसी का खात्मा होगा, हलक में कीड़ा गिरना और बलगम की शिकायत नहीं होगी, सांस लेने में आसानी होगी। इस नुस्खा के अंदर एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी वायरल खसूसियात पाई जाती हैं। आज के नुस्खा से सोजश में कमी आएगी, सांस की नालियों को खोलेगा, आपकी बलगम को पतला करके खारिज करेगा। इस नुस्खा के इस्तेमाल से आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत में ज़बरदस्त इजाफा होगा। अगर आप बार बार बीमार होते हैं, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी का अटैक होता है, हलक में रेशा या बलगम गिरता है, सांस मुश्किल से आता है, तो इंशाअल्लाह आपको इन तमाम मसाइल से छुटकारा मिलेगा। आज का ये कहवा शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं है, अलबत्ता हामला ख़वातीन इसको इस्तेमाल ना करें। ये था मेरा आज का मालूमाती प्रोग्राम। बहुत से लोग इलाज मुआलजा के सिलसिला में रब्ता करते हैं। मेरा नंबर सामने शो हो रहा है, इसी नंबर पर आप व्हाट्सएप करें। जब आपको टाइम दिया जाए तो फिर आप कॉल करें। इसके अलावा सोशल मीडिया पर मेरा एक व्हाट्सएप चैनल भी है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप मेरे उस चैनल को ज़रूर फॉलो करें। उस चैनल पर रोज़ाना की बुनियाद पर हेल्थ के हवाला से मुख्तसर टिप्स दिए जाते हैं। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। दोबारा किसी नई मालूमाती वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त। अपना, अपने अहले खाना और अपने दोस्तों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, वस्सलाम।